ये ना मार्केट में घूम रहे हैं हम। ओ भैया कहाँ आ गए? पूरा ही आ गया। सो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है? और थोड़ी सांस सी चढ़ रही है। और जी अपन निकल रहे शॉपिंग के लिए। अपना तो यही काम है, शॉपिंग पे जाना ही जाना है। और क्या है, ये बेल काटनी पड़ेगी, ज़्यादा नीचे आ गई, झड़ भी गई, पता ना क्या हो रहा है। और क्या है, हाँ हाँ, चलो गेट बंद कर दूँ मैं। लो जी भाई, घूमते घूमते आइए ना मार्केट में घूम रहे हैं हम। हाँ, अभी देखते हैं क्या लेना क्या नहीं लेना। दाई रुक गए, देख रहे हैं, कुछ तो लेंगे भाई, लेंगे, ऐसी थोड़ी है। देखते हैं पहले तो भाई लोग। शॉपिंग हो गई, ये रहा अपना कपड़ा, घर जाके दिखाएगा मैं। अभी बेल्ट लगा लूँ पहले। तो भाई लोग इधर रुके हैं, अपनी गाड़ी गई आगे, ऑर्डर देते हुए जा रही है। मेरे वेटिंग पे खड़ा है इधर ही। दाई बाथरूम गए हैं ना। देख लो क्या खाना है, बता देना, सब कुछ ले लेंगे आज, ठीक है? देख लेना, बता देना बाद में। मन्नू इतना पसंद नहीं आया। लो जी गाइज, ये अपना बर्गर भी आ गया पूरा, और ये भाई साहब भी आ गए। आ जाओ, चलो जी। लो भाई, 2 बजने में अभी 15 मिनट और हम घर आ गए हैं। ओए होए होए, ये कहाँ पौधा हो गया? ए बारा, चल आ गई। आइए सर, आइए आइए। तो जी आफ्टर रिपेयरिंग सोफ़ा कम बेड है, कुछ ऐसा। ये फुले फुले फॉर्म के बना हुआ है, मस्त एकदम। ये वाला पुराना है सब। ये इन पे ध्यान नहीं देने का। ये जो रखे हैं ना, ये और ये वाला ध्यान नहीं देने का। मस्त लग रहा है, एक नंबर है। और बोले इसी के साथ इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और बोले तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे।